अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप और आपके बर्ड्स खैरियत से होंगे। जैसे कि आज देख रहे हो, आज हम अपने शेड में मौजूद नहीं है। आज हम एक और जो है ना शौकीन के घर गए हुए हैं। वो मेरा अपना कज़न ही है, उसका जो है ना ये सेटअप है छोटा सा। उसने अपने शौक के लिए जो है ना वो रखे हुए थे। इसमें जो है ना राह का एक पेयर था, इसको हैंड टेम इसने किया था, लेकिन अब इसने केज में छोड़ा हुआ। बाकी जो है ना ये सन कनौर के आप देख रहे हो पूरी रेड फैक्टर के अंदर एक पेयर ये है, एक पेयर ये है और एक ये नीचे वाले खाने में। ये 3 पेयर जो है ना सन कनौर के फॉर सेल है, आप लोगों के लिए अवेलेबल है। और तीनों जो है ना कन्फर्म ब्रीडर पेयर है। ये आप लोगों को दिखाता हूँ। बॉक्सेस भी आप देख रहे हो पड़े हैं, कुछ टाइम पहले ही उतारे हैं। साल 1.5-2 साल से जो है ना वो इससे ब्रीड ले रहे हैं इन पैरेट से। तो आज की इस वीडियो में इनकी थोड़ी सी आपको डिटेल भी बताता हूँ, इनके डीएनए पेपर भी आप लोगों को दिखाता हूँ और ये पेयर भी आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोगों के लिए अवेलेबल है और इनकी प्राइस भी आप लोगों को बताता हूँ। ये देखो, सबसे पहले जो है ना ये दोस्तों 3 डीएनए पेपर 3 पेयर्स के, ये एक पेयर का, ये दूसरे पेयर का और ये तीसरे पेयर का, मतलब ये डीएनए पेपर है इनके साथ मौजूद हैं। और ये आप देख सकते हो। और उसके बाद जो है ना फर्स्ट पेयर ये वाला है, ये आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। सेकंड पेयर, फर्स्ट ये वाला कह लो, सेकंड ये वाला पेयर है, थर्ड जो है ना वो ये वाला पेयर है। ये आप लोगों को मैं दिखाता हूँ 1 बाय 1 करके ना। ये फर्स्ट पेयर है, ये आप लोगों को सबसे पहले दिखाता हूँ। इसमें से जो है ना ये मेल ये वाला है और फीमेल ये वाली है। इसका हेड जो है ना ज़्यादा है, इसको आमतौर पे नन कनौर भी कहते हैं। ये सारी सन कनौर की फैमिली है। तो ये पेयर जो है ना आप लोगों को मिल जाएगा 40,000 का। नेल टेल फ्लाइंग हर लिहाज से ओके और कन्फर्म ब्रीडर पेयर। इनकी एज जो है ना 3 से 4 ईयर के दरमियान इनकी एज है और नेल टेल फ्लाइंग सब ओके। आप लोगों को बल्कि मैं दिखा भी देता हूँ फ्लाइंग। तो ये देखें माशाल्लाह से ये इनकी फ़्लाइंग है, फ़्लाइंग बिल्कुल ओके है और नेल वगैरह भी हर चीज़ जो है ना वो बिल्कुल ओके है। विद डीएनए पेपर ये आप लोगों को मिल जाएगा 40,000 रुपये का। ये देखें माशाल्लाह से। और ये जो सन कनौर में है ना, ये देखें कितना येलो में और हेड जो है ना येलो में, रेड फैक्टर में है कंप्लीट माशाल्लाह से। और ये इसी तरह जो है ना ये अपनी नन कनौर में जो है ना ये भी इसी तरह है। ये देखें माशाल्लाह फ़्लाइंग वगैरह सबकी ओके है। ये फर्स्ट पेयर है। ये फर्स्ट पेयर के बाद अब ये सेकंड पेयर है, ये आप लोगों को दिखाता हूँ। ये भी माशाल्लाह से इसी तरह जो है ना ये देखें फ़्लाइंग वगैरह बिल्कुल ओके है। इसमें भी जो है ना ये नर है और ये फ़ीमेल है। ये मेल है और ये फ़ीमेल है। इनकी एज सबकी बराबर है, 3 से 4 साल के दरमियान में इनकी एज है और कंफर्म ब्रीडर पेयर है। ये देख लो माशाल्लाह से। ये सन कनौर में जो है ना फुल जो है ना रेड फैक्टर के अंदर, और ये नन कनौर के अंदर जो है ना ये भी इसी तरह है माशाल्लाह से अपनी असल कलर के अंदर जो है ना ये आए हैं। क्योंकि एज आपके सामने है, एज जो है ना इनकी कब की पूरी हुई है और कंफर्म ब्रीडर पेयर है। ये देखिए माशाल्लाह से सेकंड पेयर ये है। नेल टेल फ्लाइंग के लिहाज से हर लिहाज से बिल्कुल ओके है और कंफर्म ब्रीडर पेयर है। इन पेयर की जो ब्रीडर की निशानियाँ ना वो आप लोगों को यहीं से पता लग जाएगी। ये बॉक्सेस 3 बॉक्सेस और ये 3 पेयर, ये कंप्लीट जो है ना इन्हीं के जो बॉक्सेस हैं ये इन्होंने जो है ना वो इनका कबाड़ा किया हुआ। ये देख लो ये 3 बॉक्सेस हैं और माशाल्लाह से इसी के में जो है ना इन्होंने ब्रीड किया इस सीज़न और ये इन्होंने इनका हाल किया हुआ। मतलब क्या दिखाने का मतलब ये है कि इनका जो है ना आप लोगों को बॉक्स का भी शक शोभा नहीं है कि ये बॉक्स में पता नहीं जा रहे हैं ब्रीड की हुई या नहीं की हुई। वो सारा जो है ना इधर से आपको मामला जो है ना क्लियर हो जाता है। ये बॉक्सेस भी इनको ये लगाए हुए थे और कन्फर्म ब्रीडर पेयर है तीनों पेयर और माशाल्लाह से खूबसूरत बिल्कुल। और तीनों कन्फर्म ब्रीडर पेयर ब्रीड करते हुए अभी कुछ टाइम पहले जो है ना इनके बॉक्सेस उतारे हैं। उसके बाद जो है ना थर्ड पेयर ये है। ये टोटली जो है ना सन कनौर का कंप्लीट पेयर है और माशाल्लाह से फुली रेड फैक्टर के अंदर। ये देखें आप, कभी आप सोच रहे हो कि फ़िल्टर वगैरह वीडियो में लगा हुआ, फ़िल्टर कोई भी नहीं लगा हुआ। ये बर्ड की अपनी जो है ना ओरिजिनल कलर है बिल्कुल रेड फैक्टर के अंदर। ये देखें माशाल्लाह से जो है ना बिल्कुल ओके। ये देखें पीछे से मैं दिखा पाऊँ। ये देखें माशाल्लाह से इस तरह कंप्लीट येलो के अंदर, जिस तरह हम कहते हैं ना रेड फैक्टर के अंदर, वो चीज़ है। ये भी आप लोगों को 40,000 का पेयर मिल जाएगा। कन्फर्म ब्रीडर पेयर 100% और 3 से 4 साल वही सबकी बराबर एज है तीनों पेयर्स की। इन तीनों पेयर्स की जो है ना बराबर एज है और ये भी आप लोगों को 40,000 का मिल जाएगा। ये पेयर टोटली सन कनौर के अंदर है और माशाल्लाह से बिल्कुल जो है ना रेड फैक्टर के अंदर। ये दोस्तों तीनों पेयर आप लोगों को दिखा दिए। ये आप देख भी सकते हो भी दूसरे पेयर को ना आपस में बैठे जो है ना ये फूड वगैरह इस मौसम में ये तो लगे ही रहते हैं। क्योंकि आगे वैसे भी इनको जो है ना अगस्त के एंड में मिड के बाद जो है ना इनको बॉक्सेस वगैरह लगना शुरू हो जाता है। इनका जो है ना सीज़न शुरू हो जाता है।
अगस्त के बाद। अब ये क्रीज़ पे हैं थोड़े बहुत, और वैसे जो है ना अब ये उस क्रीज़ पे हैं जब ये क्रीजिंग के बाद जब ये साफ़ करते हैं ना पर, मतलब अपने पर पूरे कर रहे होते हैं, उस स्टेज पे है ये वाला। बाकी दोनों पेयर में से भी एक एक पेयर जो है ना, मतलब एक एक पीस, दोनों पीस ही जो है ना, तीनों पेयर ये क्रीजिंग पे ही चल रहे हैं और एंड स्टेज पे, क्योंकि इनका सीज़न तो अगस्त के एंड में जो है ना शुरू हो जाता है। तो ये आप लोगों को प्राइस भी मैंने इनकी बता दी है। 40K का जो है ना एक पेयर आप लोगों के लिए अवेलेबल है और कंफर्म ब्रीडर पेयर है। ये आप बॉक्सेस से भी अंदाज़ा लगा सकते हो, ये इनके अपने बॉक्सेस हैं, सारे खाए हुए हैं, मतलब बॉक्सेस वगैरह में भी बिल्कुल कंप्लीट, जिस तरह किसी को शक वगैरह होना तो वो भी जो है ना इधर से नहीं रहता। तो ये आप लोगों को पेयर अवेलेबल होंगे। जिस भाई को भी चाहिए, वीडियो के शुरू में मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर जो है ना आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है, उस पर रब्ता करके अलग वीडियोस भी ले सकता है। जो पेयर उनको चाहिए उनके स्क्रीनशॉट करके जो है ना मुझे सेंड करके अलग वीडियो भी ले सकता है। बाकी जिस भाई को चाहिए वो व्हाट्सएप पर रब्ता करके इनको बाय भी कर सकता है। बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना और अपने बर्ड्स का ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।